डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है जी। बेटा आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम असद अली है। ये मेरा टाइपिंग का दूसरा टेस्ट है। बेटा एक क्वेश्चन आपसे पूछना है, आप मुझे कोई ऐसी वेबसाइट बताएं जहां से सॉफ्टवेयर को डाउनलोड किया जा सके। गेट इनटू पीसी। ठीक है जी, शाबाश। ठीक है बेटा, स्टार्ट करें। वेरी गुड। वेरी गुड असद अली, शाबाश। आपका स्कोर है जी 58। वेरी गुड, शाबाश। पिछली दफ़ा कितना स्कोर था आपका होम रो में? 61 था। हाँ, वेरी गुड। ठीक है बेटा, ये भी आपकी जो है वो अच्छा हुआ है टेस्ट। आपको 25 में से 25 नंबर पूरे दिए जा रहे हैं, शाबाश।